صلی اللہ محمد وآل محمد لبیک یا حسین تکی شاہ پنجہ امام بارگاہ بری سرکار یہ ایک امام بارگاہ جہاں پر محرم جلوس اور عاشور کا اور اس کے علاوہ بھی مجالس ہوتے رہتے ہیں کہیں دور جا کے راستہ دکھائیں ان کو پورا علاقہ دکھائیں تو اپنی زندگی میں جب میں ادھر آیا تھا کچھ دن پہلے فرسٹ بار بڑا تعجب ہوا مجھے بہرحال مولا نے کہاں کہاں کام لیا آئیں یہ دروازہ دیکھیں یہاں پر یہ علم پاک ہے اور اس علم پاک کے سامنے ہم نے پانی کا جو ہے نل میٹھے پانی کا اور بورنگ جو ہے وہ سامنے درخت نظر آ رہا ہے تو زوم کر کے دکھائیں اس کی درخت کو بھی سیکھا ہوا درخت ہے یہاں کے اس کی پہاڑ پر ہم نے بورنگ کی ہوئی ہے نیچے کرو آپ تو یہ سب کام میرے مولا حسین علیہ السلام کا ہے سبیل مولا حسین کی ہمارے دوست جو ہیں انہوں نے مجھے اپنی بابا کی تختی کے لیے کہا حالانکہ میرا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ جب تختی لگے گی تو اس پہ صرف ہی سبیل اللہ لکھا جائے گا مگر انہوں نے بتایا کہ ہمارے بابا کو کوئٹہ کے زائرین جو واپس آ رہے تھے یا جا رہے تھے ان میں سے 21 ان کو شہید کیا گیا ان میں سے ایک ان کا بابا تھا جن کا نام زوار فضل حسین شہید گلو مستونگ کوئٹہ میں ان کو شہید کیا گیا اللہ پاک رحمت فرمائے اس کے نام کی سبیل امام بارگاہ میں ایک جگہ لگائی گئی ہے دوسری جگہ بھی امام بارگاہ ہے تیسری جگہ بھی امام بارگاہ ہے ان کو ملی ہے چوتھی جگہ مسافروں کا ایک موڑ ہے اور اس کے علاوہ دو نل اور ہیں جو اندر مختلف جگہوں پہ لگی ہوئے ہیں 5-6-7 ان کے نام پہ لگا دی کام ہماری سسٹر ہے انہوں نے بھی کہا ہے اور بشیر احمد ان کے لیے بھی کہا ہے کہ ابھی تو میرا سفر پورا ہو چکا ہے مگر یہ کام ہوتے رہیں گے اور میں جب بھی اگر آپ میں سے کوئی بھی اس طرح حصہ ڈالنا چاہتا ہے لگانا چاہتا ہے تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کا نام کسی کا بھی نہ ہو اور بہت سارے مومنین نے جس طرح مجھے ایک دوست تھا انہوں نے 5 نل کا یہ کہا اس میں صرف انہوں نے کہا کوئی بھی نام نہیں ہو صرف سبیل مولا حسین کا تو زیادہ تر وہی تختیاں ہیں میپو خاص میں اس کے علاوہ جو ہے خیر پور میں لڑکانہ میں دادو میں اور جگہ پر بھی کام چل رہا ہے ایک ایک شہر میں تو جا کے ایک ایک چیز نہیں دکھا سکتا مگر مجھ سے پھر بھی جتنا ہو رہا ہے سارے ورک چھوڑ کر یہ کام میں لگا ہوا ہوں کہ یہ نل آپ کو پتہ ہے 20-20 سال تک لگے رہتے ہیں اگر ان کی حفاظت کی جائے تو بہت ساری عوام پانی پیتی ہے مسافر آنے جانے والے امام بارگاہ کے لوگ نیاز پکتا ہے میٹھے پانی کا بحران تھا جس کی وجہ سے میں نے صحیح جگہ پہ لگانے کی اللہ پاک قبول فرمائے گا نیت صاف ہے تو انشاءاللہ اللہ پاک مقبول فرمائے اور میری اگلی جو ہے وہ یہ کہ ان جگہوں پر جو ہے میں موٹر بھی لگواؤں اور ان جگہوں پر میں سولر بھی میرے اندر اتنی طاقت و استطاعت نہیں ہے جتنی ہے جتنا ملتا ہے کرتا ہے اس سے جو ہم کام کرتے ہیں اس میں ہی لگ جاتے ہیں مگر بڑی محنت ہے میں تو سمجھ رہا تھا کہ یہ بھائی فوراً ہی ہو جائے گا مگر یہ دیکھیں علم پاک ہے اور یہاں پر ہم چاہتے ہیں اس کو دکا بنانے کے لیے اگر آپ میں سے کوئی مومن راضی ہو جاتا ہے اتنے زیادہ پیسے نہیں میرے خیال سے 200-300 ڈالر تک کچھ بھی نہیں ہے 300 ڈالر اس میں سے اچھا خاصا دکا بن سکتا ہے اس کے لیے اور پھر یہاں پہ لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں ابھی تو اسے ویران پڑے ہوئے یہ بڑا رش ہوتا ہے بڑی جلوس ہوتے ہیں بڑی مجلسیں ہوتی ہیں یہاں پر چار دیواری بھی نہیں یہاں پر بہرحال اللہ نے چاہا تو اس کو بھی بنا لیں گے تو یہ پانی کی سبیل بھی لگی ہوئی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں جتنے نل میرے اندر میں ہیں کہ میں دکھا سکوں وہ آپ کو دکھا رہا ہوں یہ کہ کام ہو رہا ہے شہید زوار فضل حسین شہید مستونگ کوئٹہ گلو صاحب اور پنٹن کے نام ہے سب سے اوپر اللہ 186 بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 110 یہ عالی مدد تاریخ بھی ہے 22 فروری تو یہ پانی کا میٹھا نل خلاص ڈسو چھوڑ یہ دیکھیں پانی کا میٹھا اور صاف پانی ہے ٹھیک ہے ٹھنڈا پانی ہے میٹھا تو مولا حسین کی نام کی سبیل ہے میری جو کوشش ہے کہ اس سے بڑھ کے یہاں پہ کام کیا جائے جو ویران امام بارگاہ ہے اور کام فی سبیل اللہ ہوگا مولا حسین کے نام پر اور یہاں پہ بھی وہ جو ضرورت ہے حالانکہ اس امام بارگاہ کی چار دیواری بھی نہیں ہے تو انشاءاللہ مولا نے توفیق دی تو اس کی چار دیواری بھی بنائیں گے اس کے لیے کچھ کام کریں گے یہ امید اور مولا سے التماس ہے جہاں پہ میں جا رہا ہوں
तो मौला करेगा कि उसके सदके में ये चीज़ आबाद हो जाएगी, चाहे मैं करूँ, कोई और करे या आने वाला करे, मगर आबाद होगी। कोई तो गरज नहीं है कि कोई खशक खास करे इसको आके, कोई भी, मगर ये आबाद होनी चाहिए आने वाली नस्लों के लिए, और इस वक्त जो हाल में मौजूद हैं उनके लिए ज़रूरत है, खुसन मुहर्रम के अयाम में जब यहाँ पर मजालिस होती हैं और मखसूस जुलूस आते हैं, तो कुछ ना कुछ यहाँ पर होना चाहिए। सवाल पैदा होता है कि यहाँ पे लोग ख़ुद क्यों नहीं कर रहे हैं? भाई जितना कर रहे हैं वो उन्होंने ये बनाई आपके सामने। जिसने सवाल उठाना है वो साइड पे चले, जिसने काम करना है वो आगे आ जाए। तो यहाँ सवाल के लिए नहीं, काम के लिए हमने काम करना है इंशाल्लाह। लबे क्या हुसैन, मैं आपके साथ शाकिर लक्ष्मी, अगला काम आपको दिखाते हैं कहाँ तक लेके जाते हैं। اللهم صل على محمد وعلى محمد لبيك يا حسين। ये नल आपके सामने है जो हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं, लोग पानी पी रहे हैं और ये मीठा पानी है, पानी पिए हैं जो सब मतलब अच्छा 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 पता है ना, बस ये हम भर ठीक है भर भर नल वगैरह अड़ो को दिखे कुछ भी मसलो वगैरह तो ये राणा जी इन्हें के बुधाए जो कर राणा ठीक है ये भाई सब्जी का देती रे उन्होंने नट बेरिंग वाला लगा लो इन्होंने दागो बेड़े रिंगो ना कोई खराब ना थी दोनों तैयार है लहा दो हां कल कल आयो उस लगिया अच्छा हां आपके सामने है मौला हुसैन। हाँ बात याद रखे, और मौला हुसैन की सबील है जो हमने लगाई हुई है और बहुत ज्यादा है, और देखें ज़रूरी नहीं है कि सारे दिखाएं, ज़रूरी है कि लोग यहाँ से पानी पिए। लबे क्या हुसैन, आगे जाओ। बिस्मिल्लाह, ये बागात हैं और बागात से गुजरते हुए गांव के अंदर अंदर मुख्तलिफ जगहों पे नल वगैरह लगाए हुए, हर उस जगह पर जहाँ पर पानी की ज़रूरत है मीठे की, जहाँ गाड़ी नहीं जा सकती तो वहाँ पे बाइक पे एक एक जगह पे जा रहा हूँ, विजिट कर रहा हूँ। मौला हुसैन की सबील जहाँ हमने लगाई है, अल्लाह पाक कबूल करे, नीयत हमारी साफ है कि सारे मोमिनों मोमिनात उनकी तरफ से है, और मैं दुआ करूँ जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया है, क्योंकि मैं जब नाम लेता हूँ तो बहुत सारे भूल जाते हैं, फिर वो लोग कहेंगे कि हमारा नाम नहीं लिया, मगर जिस जिसने भी हिस्सा लिया है उन सब की कबूलियत के लिए दुआ करूँ। और दुआ यही है कि लोग पानी पी रहे हैं उससे अल्लाह जो अजर आपको देगा, दुआ की ज़रूरत ही नहीं है, फिर भी अल्लाह पाक कबूल फरमाए। देखते हैं आपको कहां कहां तक, देखो अंदर जाके मेरा काम किया हुआ है, कितनी मेहनत से कितने प्यार से ये देखें आप। अब आई आली मदद, नीरू जो लगे पे बटे मिस्त्री का पलस्तर से हमेशा जगन के नीरू हणी पलस्तर कहना रंग बींदो आई चे पर दिको बद्दी पो नीरू हणे पे इन कदे को वरी एकड़ो प्रेशर और डबो कल वरतम एकड़ो अदी वरतम अन थोरी आए शनिवार आए ई सही हल दो ना शनि शनिवार आए बस मिठो ना हल पानी मिठो हलो अदी खोलियो आ हलो हला हला राणा दिखे जो मेरे ये मीठा पानी और ये बिल्कुल साफ है ठीक है। मौला हुसैन की सभी ने तख्त भी हमने सामने लगाया हुआ है मौला हुसैन का, और यहाँ के लोग पानी शानी पीते हैं उनके लिए, तो जहाँ जहाँ ज़रूरत है, और ये पानी मौला हुसैन की जो सभी ने सब के लिए
ना मेरी मिल्कियत है ना किसी की मिल्कियत है, कि जो पीने वाला है उसकी मिल्कियत है। ठीक है जी। अब भाई क्या हुसैन जी, आप देर वगैरह देखें, सिंध में उतरे हुए हैं, अभी तक मैं इधर हूँ। और आपको पता है कि इराक़ के मोमिन जो हैं हुसैन, करबला और नजफ़ के, ये बेर बड़े शौक से खाते हैं और बड़े महंगे दाम में लेते हैं, और छोटे थोड़े थोड़े से भी पता नहीं पाकिस्तानी ना कटो तो ना खड़ी सको थैली में बटर थोड़ा दियो तो दाना खड़ी जाते। ठीक है जी, अल्लाह आपको शादराबाद रखे, इंशाल्लाह देखते हैं कहाँ कहाँ काम किया हुआ है। हालांकि इतना मेरे पास टाइम नहीं है फिर भी, और एक एक जगह तो नहीं दिखा सकता, जितना मेरा वक्त है तो मैं आपको वो चीज़ दिखा रहा हूँ कि कहाँ कहाँ ने ये काम किया है। लबे क्या हुसैन मौला से, लबे क्या हुसैन काम काम जाके इंगल का काम जारी है, और तकरीबन इस काम में 2 माह तो लग गए मुझे, वाइंड अप करके जा रहा हूँ। बाबा इसका बारिश है पूरे गोठ में ने कितने पानी मिठो कोने नलके जी के संभाल कौन लो करे। हां ये पानी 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 जमीर हुसैन के सुनाणो ने ये मार्फत से लगवा सा पानी मर्जी साइन पास कौन लगाएगा चीन गोठ पूरे के पानी मिठो है जी जरूरत है बाहर किथे लगा या हुसैन मेरे मौला। मालिक प्लान ना मेरो अच्छे थे घेड़ी दो तो सही थी भी दो ना हां मतलब घेड़ो सही थी दो आए तो मिठो ना हां ठीक है ये भी नल लगवाए यहां पर सारे लोग वगैरह बच्चे वगैरह पानी पीते हैं आसपास सामने वाले तो चलते हैं एक और जगह पे आपको दिखाते हैं मौला हुसैन की सभी लगी हमने लगवाई है लास्ट ऑफ देखो काते लगंदो इते आने दोस जी सही इते अंदर ही थोड़ो लोड़ो पाए अंदर हां ये तां तो सेट तो नका हुआ सही बस बा मिल जो कमाए जे तीन दो मेरे को जी इते ने पेरी भी सेट होंदो ई गली है ये जी आई गली है ये तो सुनो जगह जण जो प्लाट में ना चे हां सही प्लाट में कोने ब्लू गले है ही असा एंड गली है ता दंगा जी हन पासे प्लाट में तेरे असीन पासे कौन था दे सब रस्ते हां ठीक है ये असा एंड गली है बिल्कुल बोरिंग लगंदी मीठो पानी आए सही बिल्कुल मीठो निकलंदो असा से दिसो ना असा ते कॉलोनी में आ दुंबा लखो असल में डगड़ी का परे दुंबा ना पर हिते हन मीठो निकलंदो इंशाल्लाह सही मीठो ने छो तो ते तकरीब न रखा पेरी हवा उन बजे हेठ भी मीठो न मेरे में सही बोर को खेल है सही जो की काते लिखतल है उते मीठो है हम बोले उडा पानी सही है ओके बिल्कुल मीठो पानी हो हां असि आए तो बने लगा लगा हां देखा पो न रखा पटे छड़े को मानन खराब होया नहीं जे करे हां हर को मानन पांच पांच घर में को लगाए छड़े ई मीटर का इतरे केतरो खर्च हुआ है बकरी मोराना जी 200 फुट तो चढ़ी हुआ ना सही 200 का वधी 200 का ओडा पानी पेवर है
ये सजो होता वरन था ना उन पास पानी डाले ओडे तसली वारो है ना जी का खबर कोन है जो खारो निकले लबै के हुसैन मौला हुसैन आबाद याद रखे और यहां पे नल लगेगा इंशाल्लाह ठीक है। अस्सलाम वालेकुम याली अलैहिस्सलाम दैट है इस वक्त में मौजूद हूं एक और नल पे जहां पर हमने नल लगाया है और वो आपके सामने है और इसकी जो बोरिंग की हुई है हमने बहुत दूर और फिर यहाँ पर मीठे पानी का ये सिलसिला जारी आप देख सकते हैं। और यहाँ पे सारे लोग आके पानी पीते हैं। ये सामने खजूर देख रहे हैं आप, इससे जितना ये दूर है इससे और आगे हमने वो लगवाए हैं बोरिंग, वहाँ से पाइप लाइन खींच के यहाँ तक लेके आ रहे हैं। ये देख रहे हैं पाइप लाइन खींची हुई है यहाँ तक दूर तक। ठीक है जी, चलें यहाँ और आपको दिखाते हैं और नल वगैरह। ये रास्ता इन्हें जो रस्तो तो गस्त ठहन तय जो इन असा गस ठाहींदासीं लगाई हुई है रोड रास्ता है। पानी की यहाँ पे ज़रूरत थी, गांव के लोग आए एक एक जगह हमें ढूंढ के और सही तरह से लगाई है। इसके सामने पीछे कब्रिस्तान भी है, वहाँ के लोग भी अगर बनना चाहें तो वो यहाँ पे आ सकते हैं क्योंकि जहाँ पे ये पानी का ज़मीनों भी जाता है वहाँ पे कहीं ना कहीं से वो मीठा पानी निकल आता है। तो या हुसैन करके लगाते हैं और फिर अल्लाह के करम से मीठा पानी निकल आता है। चलिए आपको दिखाते हैं। सनी वारी है ना तो थोड़ी वारी थोड़ी हल्की वारी हलो को बंद कर लबैक या हुसैन लबैक या हुसैन ठीक जी पानी मिठो आए ना जो पानी सुठो आए काते बोरिंग कई जाए ना जी बोरिंग हो पर कई वाटर दे वाटर दे जी हां हेते खारो हेते तेल बोर का अंदर घर में चार पांच सब खारो हां होते कयो होते पानी मिठो निकतो है पानी आया तो कुछ रे तो आए मेरे सनो आप साहब थी नो काम नहीं नो कंदो भूखो लगला इन में हेते हदे सजा आज भर का शाम भूखो लगला इन लाइन पर है तो लाइन पर है 700 पानी तो भी आ पिया हां जी पानी बस लो चाय पाए सर मेहरबानी लखा तोरा। ये पानी का नल है जो इनके जो है घर में माल साल भी पीता है खुद भी पीते हैं और पानी जो है ना कहीं भी मना न कर जो अगर बाहर भी केर साईं कोने उस्ताद जब एनजीओ या अंग्रेजन जो कहीं जो भी न था मौला हुसैन जी सभी ले जी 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 ठीक है अब आज भर दो दुआ कर दो ना हां भला माल पींदो मानु पींदा सब ने सुका बाहर का होते हणी शर्मा होता भाणा के जो पर एकलो आगे होता बाहर है खजी वेलो के खणी वेलो पानी जो भी भरना उनको बोल रहा हूँ पानी जो भी भरने आए तो उसको देना है और पिलाना है ठीक है। मौला हुसैन की सभी चलते हैं आगे देखते हैं अदा मेहरबानी हो। हाँ जी देखिए यहाँ पे पानी जो है ना मैं आपको वीडियो में दिखा देता हूँ जो बोरिंग की हुई है वो ये सामने ये दरख्त नज़र आ रहा है इतना दूर वहाँ पे जाके कोने पे लगाए वहाँ से फिर इतना दूर ये पाइप लाइन आई है यहाँ तक इनके घरों में जाके मीठा पानी आया है फिर जाके। हाँ मेरे मौला हुसैन मुझे और तौफीक दे के यहाँ तक मैं कोशिश करूँ कि इनके आसपास के लोगों को भी पानी की फ्राहम जो है फ्राहम कर सकूँ और इनकी सहूलत दे सकूँ सभी वगैरह की।
मैं आपके साथ शाकिल नशबी, दुआ कीजिएगा लबैक या हुसैन। और आपकी दुआ से इसमें इमाम बारगाह के सामने हमने जो है नल वगैरह वो लगाया है। आपको दिखा रहे पानी ये मीठा है बिल्कुल। अब इसको ये चलाएंगे तो ये बिल्कुल साफ हो जाएगा, क्लियर। तो चलाने के बाद ये हैंड पंप जो है ना अच्छा हो जाता है, बिल्कुल पीने का तो है मगर जो साफ होता है वो ज़्यादा, या मोटर हो क्योंकि गांव-गांव में मोटर की सहूलत नहीं है, तो मोटर लगा के 3 घंटे चलता है कि वो साफ पानी आ जाता है। पहले यहाँ पर था वो बंद हो गया, तो यहाँ पर आने जाने वाले लोग मुसाफिर आबादी है वो सारी इधर पानी के लिए आती है। और कहते हैं कि ये पुराने ज़माने से लेके यहाँ पर था, बहुत सारे लोग इससे पानी पीते थे, इस्तफादा हासिल करते थे पानी से, जितने भी यानी मौला के मौजज़े से ये पानी जो है मीठा निकला था। इस एरिया में पौने मीठे पानी की बहुत किल्लत, ये एक पानी था जहाँ से लोग आस पास के सारे पीते थे। तो जब मैंने देखा कि ये बंद हो चुका है तो उसको दोबारा आबाद करें, मौलाना ने करबला से कोशिश की और ये पंप लग गया और इंशाल्लाह ये चलना शुरू हो जाएगा। बड़ी रश होती है यहाँ पर भी और इंशाल्लाह देखते हैं, आगे आपको दिखाते हैं। और मैं इंशाल्लाह चाहता हूँ कि अगली बार अगर घर आऊँ तो मैं, अभी तो मसलन 42 या 40 मैंने पंप लगाए, मुख्तलिफ़ जगहों पर भी हैं। मैं बता चुका बार बार वीडियो में कह रहा हूँ कि मैं हर जगह पर तो नहीं ले जा सकता, इतना टाइम भी नहीं होता कि गाँव में एक एक चीज़ में आपको दिखाऊँ। बस लग गए, लोग पी रहे हैं, अच्छी बात है। और मैं अगली मरतबा जब आया काम किए मोटर भी लगाऊंगा और मैं चाहूँगा 42 नहीं बल्कि 400 या फिर 500 एक एक जगह पे नल या फिर 1000 तक नल लगवा के जाऊँ। मौला हुसैन की सभी के, हर इंसान पिए, परिंदा दरिंदा जानवर सब पिए, मौला हुसैन की सभी। जब ये पियेंगे तो मौला हुसैन को याद करेंगे, ये मौला की सभी है तो उसके अंदर जैसे जाएगी ये सभी का पानी जैसे उसके पेट में जाएगा, एक ना एक दिन ज़रूर या हुसैन करेगा। और क्योंकि वो हज़म तो होना है ना, तो वो तभी हज़म होगा जब वो एक मरतबा सीने पे हाथ मार के कोई भी हो या हुसैन बोलेगा, उसकी नस्ल से भी कोई ना कोई अज़ार पैदा होगा। क्योंकि सभी लोग किए उसका फ़ायदा ये होता है कि लंगर और न्यास अगर कोई गैर मुस्लिम या कोई गैर शख्स इसको खाता है या पीता है तो उसकी नस्ल से कोई ना कोई या हुसैन कहने वाला पैदा हो जाता है। ये तो देखते हैं भाई हिंदू मातम करते हैं, ये लंगर वगैरह खाते हैं मौला का, जिसकी वजह से चलते हैं आगे फिर देखते हैं क्या होता है। मोहम्मद वाले मोहम्मद लब्बैक या हुसैन, मेरी सिस्टर, अल्लाह आपको शादुर आबाद रखे। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके
कहने के मुताबिक सबीले मौला हुसैन अलैहिस्सलाम लगाई गई है और आज की तारीख है 24 और ये नल है। एक सिस्टर है जिन्होंने अर्जेंट ही मुझे कहा और उनको ऐसी जगह मिली है कि जैसे यहाँ पर आने जाने वाले स्टाफ और ये वो मोड़ मिला है जहाँ पे अगर कोई यहाँ पे खड़े होते हैं सुबह के टाइम पे ना शहर जाने के लिए, तो उनके लिए पानी की जो हमने जो है सभी लगाई है मौला हुसैन का यहाँ पे लगाया हुआ है, हमारी सिस्टर है उनकी तरफ से, तो मौला पाक कबूल करे। मैं जो काम किया है सिस्टर को दिखाना चाह रहा था तो वहाँ पे दूर से उसको लगाया यहाँ तक और काम जारी है। ठीक है जी, मैं अभी इंशाल्लाह करबला के लिए निकलूँगा तो ये काम मैंने अपनी तरफ से कर लिया है। लब्बैक क्या हुसैन से नल का काम जारी है और तकरीबन इस काम में 2 माह तो लग गए, मुझे वाइंड अप करके जा रहा हूँ। बाबा इसका बारिश है पानी मिठो को नल के संभाल को करे जमीर हुसैन के सुनो ये मार्फत से लगो है मर्जी से इन पास को लगाएगा इन गोठ पूरे के पानी मिठो की जरूरत है बहर कि लगे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद लबैक या हुसैन लबैक या अबुल फजल अब्बास। मैं जो मिशन लेके चला था नजफ अशरफ से आते वक्त वीडियो में ये बोला था कि दुआ करें, पाकिस्तान जा रहा हूँ मुख्तलिफ जगहों पे पानी के नल लगवाने, उनमें से एक नल ये भी है उस वाटर के साइड पे हमने लगवाया है और यहाँ पे पानी जारी है, मुसाफिर आने जाने वाले सारे पी सकते हैं और बहुत अच्छी जगह है यहाँ पे। मौला हुसैन की तख्ती भी लगी गई लबैक या हुसैन की और आगे भी काम होंगे। अगली मरतबा मैं चाहता हूँ 40 नहीं बल्कि 400 से ज़्यादा 1000 नल पानी के लगा सकूँ जिसमें सब इंसान पानी पिए। बढ़ चढ़ के आपके मोमिनीन हिस्सा दीजिएगा और मैंने बड़ी कोशिश की है, बड़ी मेहनत की है और तकरीबन 2.5 माह थे ये काम मैं शुरू कर चुका हूँ और अभी एंड पे है, वाइंड अप है और काम चाहे मैं नजर हूँ करबला में शाम या जहाँ पर भी ये काम चलता रहेगा और होता रहेगा। आप भी भरपूर इसमें हिस्सा लें, आपके ज़रिए से एक बंदा भी पानी पी ले, एक जानवर भी पी ले, ये भी आपके लिए शर्म है। सभी मौला हुसैन की, मौला हुसैन इसका वारिस है, उसका जो है उसके नाम पे लोग पानी पियेंगे। ये बहुत प्यारा ऑन द स्पॉट हमने पानी की जो है नल लगवाया है और मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं पाकिस्तान में ज़्यादा देर रहकर ज़्यादा काम कर सकूं। जितना हो सका है मुझे मैंने हिम्मत की है, पानी चल रहा है बिल्कुल साफ शफाफ मीठा पानी है, तो यहाँ पर इसको और भी अगर इसको ना न्यू लगाए ना तो इस तरह पानी आता है और ज़्यादा इसको अगर इस्तेमाल होगा तो बिल्कुल वाटर साफ पानी आ जाएगा। और आप मम्मी मेरे लिए दुआ करें और मुझे ये ज़रूर बताएं कि मेरा काम आपको कैसा लगा और मेरी मेहनत कैसे लगी और ये करबला और नजफ में भी शुरू करूँगा सभी का सिलसिला। आप ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि मेरा काम करना किस तरह लगा है आपको, एक एक गाँव में जाकर, एक एक ज़मीनों पर जाकर, एक एक लोगों से मिल कर और ये काम, और भी यहाँ पर 4-5 नल में देख के आया हूँ, शायद आग में से कोई ये कहे कि मैं लगवाना चाहता हूँ, मैं जगह देख के आया हूँ, बस जैसे कोई ओके करेगा तो वहाँ पे लगवा दूँगा। लबैक या हुसैन, लबैक या हुसैन। बहुत सारे मोमिनी जब पर मैंने लगाना शुरू कर दिया तो हर रोज़ कोई ना कोई आता था और कहता था कि हमने यहाँ पे लगवाना है, अब वो जैसे कहता था तो मैं वहाँ लगा देता था। इस तरह कर कर करके ये 40-42 हो गए। ठीक है जी, मैं आपके साथ शाकिर अल नजफी, कमेंट्स करके बताइएगा या हुसैन या हुसैन।